तो जो मैंने कल शॉट लिया, क्या है इसको, ये हॉर्न क्यों मार रहा है इसको? तो अभी सीन क्या है कि हाँ वही हुआ, अभी तो ऑडियो फिर ख़राब आ रही होगी एज यूजुअल। वेरी गुड मॉर्निंग एवरीवन, हाउ यू वेलकम बैक टू माय चैनल, दिस इज योर तुषार बरेजा। सो आज है करीबन चौथा दिन आई गेस ऑस्ट्रेलिया में। मैं आई गेस बहुत ज़्यादा बोल रहा हूँ, ठीक है, नॉर्मल कॉन्वर्जेशन में भी कम करना पड़ेगा, ठीक है। और हाँ, आज है 4th डे इन ऑस्ट्रेलिया। और क्या बोल रहा था यार मैं सुबह सुबह उठा हूँ, मेरे को इतनी छींकें आई हैं, मेरे को कल भी थोड़ी बहुत छींकें थी बट देवर मैनेजेबल, पर आज कंट्रोल से बाहर, बिल्कुल बाहर। तो इतनी छींकें हुई हैं। और फिर भैया ने मुझे बोला कि जो ऑस्ट्रेलिया का जो एनवायरनमेंट होता है, इस एनवायरनमेंट में छोटे छोटे कुछ पी से कुछ नाम बताया था। रुको मैं पूछता हूँ एक बार। भैया आपने क्या बताया था, वो जो हवा में क्या होते हैं? पॉलन्स। तो जो हवा में पॉलन्स होते हैं उससे क्या होता है, वो नाक में चले जाते हैं, जो भी नया आता है यहाँ पे। और सांस लेने में थोड़ी सी प्रॉब्लम होती है कभी कभी मतलब स्टार्टिंग में ही होता है। हमको लगता है ना कि भाई विदेश है, एनवायरनमेंट बहुत अच्छा होगा, अच्छा है, पर हमारे लिए थोड़े दिन के लिए अच्छा नहीं है, ठीक है। हम यूज़ टू जब तक नहीं होंगे तब तक होता रहेगा। इरिटेशन होती है नाक में, जैसे हम लोग कभी टेडी बेयर उठा लेते हैं या कोई, तो ट्रेन जा रही पीछे से, तो जैसे टेडी बेयर उठाते हैं या ऐसा कोई कारपेट होता है, इसमें से कुछ हम बोलते हैं रुएं उड़ते हैं, वैसा सीन है। तो वो नाक में जाते हैं, वो दिखते नहीं है जो एयर वाले होते हैं, ये तो दिख भी जाते हैं थोड़े बहुत, तो वो नाक में चले जाते हैं, उससे छींकें आती हैं। तो उसके लिए ये एक इलाज होता है, नेज़ोनेक्स एलर्जी। ये होता है हे फीवर, डस्ट एलर्जी, पेट एलर्जी, मोल्ड एलर्जी। तो ये मैंने यूज़ किया, एक स्प्रे डाला है नाक में फुस करके, तो ये 2-3 दिन में डालूंगा, उसके बाद ठीक हो जाएगा। और तब तक के लिए आज क्या करना था मैंने, रुको बताता हूँ। आज तो बड़ी धूप है, चले। तो अभी सीन किया, कल वाले शॉट के बाद मैंने कुछ शूट नहीं किया था, और मैंने आज ट्राई किया कि मैं वही टी शर्ट पहन लूँगा। और नहीं, रुको एक मिनट, मैं वही टी शर्ट पहन लूँगा और वैसे ही लगेगा कि मैं कल का ही नॉर्मल डे है, पर नहीं, आज दूसरा दिन है, मैंने बाल नहीं बनाया इसलिए लग ही रहा होगा। अभी हम लोग जा रहे हैं ग्रोसरी शॉपिंग करने थोड़ी सी, और 2 बजे से पहले वापस आना है। तो अभी हम ग्रोसरी शॉपिंग करने के लिए आए हैं, और ज़रूरत क्यों पड़ी, क्योंकि दिन में भी लंच हम लोग बनाएंगे और डिनर में भी शायद से वही खाएंगे, है ना। लंच और डिनर एक ही होगा? नहीं, अलग अलग करेंगे। लंच का पता नहीं, डिनर का भी सामान ले रहे हैं हम। और ये पंजाबी आलू समोसे भी रखे हैं, मतलब यहाँ पे इंडियन सामान मिल जाता है मोस्टली, और करी वगैरह, चिकन करी, कोई भी सब्जी। इंडियन दही जैसी होती है वाली, ये इंडियन दही वगैरह से होती है। तो देख ही रहे हैं अभी हम, और आलू ले लिए, 2 टमाटर ले लिए। अब क्या लेने हैं? एग्स यहाँ पर हैं, पर दे आर एक्सपेंसिव। वील गो एंड टेक फ्रॉम ऑडी कह रहा था। कॉइन्स है ना, क्या करूँ इसका? कॉइन्स के साथ रखें, तो यहाँ खत्म करेंगे। तो यहाँ पे जितने भी कॉइन्स इकट्ठे हो जाते हैं, वो कोल्स में जाके कुछ खरीद लो और सिक्के डाल दो, कि वॉलेट बहुत भर जाता है और हेवी हो जाता है। और मेरे जैसे जो बेल्ट नहीं पहनता कभी कभी, उसकी पैंट नीचे होने लग जाता है। तो अभी हम कोल्स पे आए, क्योंकि वहाँ पर जो एग्स मिल रहे थे, दोज वर फॉर $3.49, और यहाँ पे शायद सस्ते मिलते हैं और अच्छे मिलते हैं। ऑल्डी पे जाएंगे एग्स लेने के लिए। ऑल्डी पे एग्स लेंगे, यहाँ से क्या लेंगे? फ्लेक्स वगैरह लेंगे। अच्छा हाँ, फ्लेक्स और ओट्स वगैरह लेंगे ब्रेकफास्ट के लिए। अभी फ्लेक्स देख रहे हैं, ओट्स भी देखना, ओट्स ये वाले लेने हैं, मॉर्निंग सन म्यूसली। ये तो प्लेन है ना, ये आयरन कैल्शियम एंटीऑक्सीडेंट्स लेंगे। ये वाला देता है, ये बेटर होता है इससे। एंटीऑक्सीडेंट्स हमेशा ही अच्छा है ना, इसमें क्रैनबेरी और ब्लूबेरीज है। और ये भी लिया हमने, पीनट बटर। अरे ट्रॉली ले लेते, तो मैं ऐसे लेके निकल जाता हूँ सॉक्स ऐसे हाथ में रख के।
ऑलरेडी आए हैं एग्स लेने के लिए। क्या कड़क धूप है आज। तो अभी हम लोगों ने शॉपिंग कर ली है, ऑडियो फिर ख़राब आ रही होगी। शॉपिंग हो गई, जा रहे हैं घर, फिर बात करते हैं कुछ। थोड़ी सी एग्जॉस्ट की आवाज़ आएगी, इसको इग्नोर करना। मेन जो मेरा मोटिव है इस पूरी बात बताने का कि अब वॉशरूम आओगे आप, अब फॉरेन में आओगे, आप ऑस्ट्रेलिया आओगे, अब वॉशरूम तो यूज़ करना ही है भाई, ह्यूमंस है हम, इनको इग्नोर करना। कच्चे वगैरह टंगे हैं, यहाँ पे भी कच्चे रखे हुए हैं, यहाँ मेरे मैले कपड़े हैं या भैया के, ठीक है। ये थोड़ा यूज़ करने की आदत डालनी पड़ेगी और वो धीरे धीरे आएगी, ऐसे नहीं आएगी। तो अब ज़्यादा बकवास नहीं करेंगे, ठीक है, ब्लॉग को यहीं एंड करेंगे। मैं आपको मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में। अगर आप लोगों को वीडियो इतनी सी अच्छी लगी लाइक कर देना, कुछ ज़्यादा अच्छी लगी, बहुत अच्छी लगी सब्सक्राइब कर देना। मैं आपको मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, ठीक है। दूसरी बार भी बोल दिया, पक्का ही आऊँगा नेक्स्ट वीडियो में। बाय, टेक केयर, पीस, लव यू, लव फ्रॉम सिडनी, बाय। एक लड़के का कमेंट था लव फ्रॉम गांधीनगर भी हो सकता है। सत्यांश तू दोस्त है अपना, कोई सब्सक्राइबर को मैं ऐसे नहीं बोलता, वो दोस्त है। बाय। इसकी भी प्रैक्टिस है, हर चीज़ प्रैक्टिस से आएगी, ठीक है।